हेलो, ये श्योर का माइक है G3 सेम माइक, लैपल माइक आदर्श गुरुकुल का है। ये मैंने लेके नालंदा में आया हूँ और यहाँ पे जो श्योर का डिवाइस है उसका साथ मैं इसको पेयरिंग करा रहा हूँ। तो पेयरिंग करने के बाद देखता हूँ ये माइक लैपल माइक चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। ठीक है, रंजन वीडियो करो। हेलो हेलो, ग्रीन लाइट जल रहा है। ये पेयरिंग हो गया है। यहाँ पे 13, यहाँ पे 13। अभी मैं नालंदा का माइक्रोफोन मतलब लैपल माइक वो यूज़ कर रहा हूँ। तो उसमें से ऑडियो आपको देखिए सुनाई दे रहा है। देखिए ऑडियो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बट सेम G3 आदर्श रूम नालंदा में मैं जब भी पेयरिंग कर रहा हूँ तो उसमें नहीं चल रहा है। ओके, मैं रूम में जा रहा हूँ। अभी मैं वो रूम में जा रहा हूँ। তাহলে বল কি কেবল খারাপ আছে? कर रहा हूँ। अभी मैं नालंदा में एक गुरुकुल में आया हूँ। अभी यहाँ पे जो डिवाइस है मैं ये सबको ऑन करता हूँ, श्योर का डिवाइस। अभी यहाँ पे जो 19 नंबर है डिवाइस उसका साथ मैं इसको अटैच पेयरिंग करा रहा हूँ। देखता हूँ ये हो रहा है क्या नहीं हो रहा। देखिए, सॉरी, पेयरिंग देखिए ये 19 हो गया है। अभी मैं इसको हेलो करता हूँ, हेलो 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 हेलो। देखिए इज़ नॉट वर्किंग बट अदर्स रूम वर्किंग फाइन। ओके, सेम लेवल में। सेम लैपल माइक।